प्रयोग ये है कि आप ब्रैकेट में टंगा रहता है, वहाँ से निकालिए, आग की तरफ दौड़िए, इसको आप तोड़िए, इसको बाहर निकालिए, ऐसे निकल जाए। अब उसके बाद जो है एक इसके अंदर और सूखा पाउडर निकलता है। और एक चीज़ बता दें, आप किसी आदमी के शरीर में भी आग लग जाए, उसकी आग बचाकर इसका प्रयोग कर देंगे। ये बहुत ठंडा पाउडर है, वो भी आग बुझा देगा, लेकिन आग को बचा करके इसका प्रयोग कर दीजिए, आग को बुझा देगा, किसी शरीर में लगी। मान लीजिए ये आपके यहाँ आपको बेनिफिट मिलेगा, उसको कोई दिक्कत नहीं आएगी। जब दूसरी बात, आपको मारने की कोशिश कर रहे हैं, आपके पास कुछ नहीं दिखाई दिया तो इसी का प्रयोग करके वो जैसे आग में मिर्चा डालना वही काम है। ईंधन, गर्मी और हवा, ईंधन के रूप में कोई भी चटपटे आपके साथ हो सकता है। गैस की अवस्था में भी है, धातुओं में भी बिजली की जरूरत है, तो आवश्यक है। चिंगारी मिल जाए, ठीक है, डाउन कर देता है, गर्मी कम हो जाती है, तब आग बुझ जाती है। इसी जो हवा है, जो स्कूटर हवा को कट ऑफ करता है, 1 सेकेंड के अंदर हवा को काट देता है। अगर हवा हट जाती है वहाँ से, फिर आग कंट्रोल से बुझ जाती है। ये 3 सिस्टम आपको बुझाने के लिए है। हटाना है, गर्मी हटानी है और हवा को कट ऑफ करना है। कोई एक चीज हटाइए, फिर आग बुझ जाती है। हम क्या बनाएं? तो खड़ा होकर के मत चलिएगा, आप घुटनों पर यूज कर सकते हैं, हो जाती है। तो अगर धुएं में दम घुट रहा, कोई बात हो रही है, तो खिड़की से जो है 2 फुट तक धुएं का असर बहुत कम होता है। आप बैठ करके रेंगते हुए निकल जाइए, क्या कोई चीज़ इस्तेमाल पाएगा जिसका इस्तेमाल हो चुका है या खराब हो चुका है। इसको इस्तेमाल करके क्या करते हैं, इसका जो पिन लगा, पिन बाहर निकाल देंगे। इसमें एक और सेफ्टी लगी नहीं है, यहाँ देखिए क्लिप लगी हुई यहाँ पर। जब दबाएंगे तो ये जो है कील इसकी जो दबेगी, जब दबेगी इसको पकड़ लेंगे, जो दबाएंगे तो खर्च है। इसमें मोनो अमोनियम फास्फेट का पाउडर है, नाइट्रोजन। कंप्लीट बांट दो सबको।